नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल अमित स्टडी सेंटर में आपका बहुत ही स्वागत है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो यह वोकैबुलरी आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है, तो वीडियो के अंत तक बने रहना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। HORSE हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा। OX ऑक्स, ऑक्स मीन्स बैल। GOAT गोट, गोट मीन्स बकरी। TIGER टाइगर, टाइगर मीन्स क्या होता है चीता। DOG डॉग, डॉग मीन्स क्या होता है कुत्ता। ELEPHANT एलिफेंट मीन्स क्या होता है हाथी। CAT कैट, कैट मीन्स क्या होता है बिल्ली। COW काव, काव मीन्स क्या होता है गाय। इसके बाद है हमारा LION लायन माने शेर। PIG पिग माने सुअर। STEED स्टीड माने घोड़ा। स्क्वायरल मीन्स गिलहरी। स्वाइन मीन्स सुअर। स्टैग मीन्स बारहसिंगा। पप्पी मीन्स पिल्ला। पैंथर मीन्स चीता। और मोंगूज मीन्स क्या होता है हमारा नेवला होता है। और इसका फिर आता है हमारा कि मस्क डियर, मस्क डियर मीन्स होता है कस्तूरी मृग। फिर आता है FAWN फॉन, फॉन मीन्स क्या होता है हिरन का बच्चा या हिरण का बच्चा। फ्रॉग मीन्स मेढक। जैकाल मीन्स क्या होता है हमारा सियार। किटन, किटन मीन्स क्या होता है हमारा बिल्ली का बच्चा। फिर इसके बाद हमारा आता है कि FOX फॉक्स मीन्स लोमड़ी। डंकी, डंकी मीन्स क्या होता है हमारा गधा। फिर इसके बाद होता है डियर मीन्स हिरण। फिर कैमल मीन्स ऊँट। फिर लिखा है हमारा कॉफ, कॉफ मीन्स क्या होता है बछड़ा। BULL बुल मीन्स साढ़। BEAR बियर मीन्स भालू। फिर इसके बाद है S मीन्स गधा। फिर मेयर मीन्स घोड़ी। फिर हाइपोटेमस, इसको हाइपो हम टेमस पढ़ते हैं, इसका मतलब होता है दरियाई घोड़ा। फिर होता है लेपर्ड, लेपर्ड मीन्स क्या होता है तेंदुआ। फिर इसके बाद क्या होता है हाउंड, हाउंड मीन्स क्या होता है शिकारी कुत्ता। और इसके बाद हमारा है APEF, एफ मीन्स क्या होता है लंगूर। और बोअर, बोअर मीन्स क्या होता है जंगली सुअर। ठीक। और इसके बाद फिर क्या हमारा है कि बिस्ट, बिस्ट मीन्स क्या होता है जंगली पशु। फिर इसके बाद हमारा क्या आता है ANTELOPE, एंटीलोप मीन्स क्या होता है मृग। सो फ्रेंड्स, यदि आप लोगों के लिए वीडियो थोड़ा सा यूजफुल है तो आप लोगों से हम यही करना चाहते हैं कि वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप लोगों को बहुत ही शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच मोस्ट वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद, जय भारत।